सब्सक्राइब कीजिए नॉन ड्रग्स हेल्थ चैनल को और बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए लेटेस्ट वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअला लिकुल्लि दाइन दवा व हुवा शाफ़ी ला शिफ़ाअ इल्ला शिफ़ाअहू। मोहतरम सामीन, खांसी दो किस्म की होती है। सर्दियों में अक्सर हो जाती है और आम है। खांसी खुश्क होती है, कभी बलगम के बगैर और कभी बलगम के साथ होती है। तो ये दो किस्म की खांसी का इलाज मेडिकल में आपको तजर्बा होगा, कैसे क्या उसका इलाज मिलता है, नहीं सही तरह से या नहीं। बहरहाल हर्बल मेडिसन में आपको इसका बेहतरीन इलाज हम आपको बताने जा रहे हैं, जो आसान है, घरेलू है और आप आसानी से कर सकते हैं और बहुत सस्ता है। तो मोहतरम सामीन, अभी आपने अगर अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन दबा दें, और अगर कर लिया है तो हम आपके मशकूर हैं। और सुनने के बाद अगर आपको अच्छा लगे, हमें हमारा ये इलाज, रिसर्च, तहकीक आपको बेहतर लगे, तो मुफीद मालूम हो, तो ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक करें। और इसके बाद सुने कि अगर खुश्क खांसी हो तो उसके लिए हम आपको 3 आसान इलाज बताने जा रहे हैं। एक है, पहला, एक लीमू का रस निकाल कर उसमें लौंग का सफ़ूफ एक चुटकी मिलाकर एक छटांक यानी 60 ग्राम पानी में हल करें। एक लीमू का रस निकाल कर उसमें लौंग का सफ़ूफ एक चुटकी मिलाएं और एक छटांक पानी में इसे हल करें। इसे आधे घंटे के वक्फे से नोश करें, यानी हर आधे घंटे के बाद, तो इंशाअल्लाह खांसी नहीं रहेगी। दूसरा इलाज आसान चाहें आप हर्बल, तो एक सेब का रस निकाल कर दिन में 3 बार पिएं, खांसी रफू चक्कर हो जाएगी इंशाअल्लाह। तीसरा, अदरक छील कर 2-3 छोटे टुकड़े एक पानी में उबालें और फिर चीनी मिलाकर कहवा की तरह गर्म पिएं। ये 3 तरीके हैं। आपको खुश्क खांसी हो अगर बग़ैर बलगम के, तो उसके लिए आपको 3 हर्बल नुस्खे बताए हैं। इनमें से जो भी आप करें इंशाअल्लाह आपको इसको आजमूदा पाएंगे। इसके बाद मोहतरम सामीन, बलगमी खांसी है। अगर गाजरों नंबर 1, 2 इसके हम आपको इसके आसान इलाज बताने जा रहे हैं बलगमी खांसी के। अगर गाजरों के जूस में चीनी मिलाकर पकाएं और बतौर चटनी इसको गाढ़ा बनाकर इसमें कदरे स्याह मिर्च का सफ़ूफ मिलाएं, तो इसके खाने से खांसी को बहुत फ़ायदा होता है और बलगम आसानी से निकलता है। दूसरे नंबर पर, बलगमी खांसी में भुने हुए चने खाएं दिन में 3 बार, तो इससे भी खांसी को बहुत फ़ायदा होता है अगर बलगमी खांसी है। तो ये हमारा यहाँ तक बात ख़त्म हुई। आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।